चलो भाई देखो अपने ओके क्या गाइस, लेट्स स्टार्ट ये प्रैंक वाली है। अरे यार, ये वैसे पब्लिक में ऐसे प्रैंक करना थोड़े से ऑकवर्ड से नहीं लगते, मतलब अजीब से लगते हैं। प्रभु ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया। यार निकल खाना देखा आपने लापरवाही का नतीजा। ये याद करेगा। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। लग रहा है यार। तो तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। धीरा नाचो आज छम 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 छम। लग तो ऐसी रहा है। प्यारी समझ गई। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? जय बजरंग बली। आयो रे माँ। आयो रे माँ। अब कितने भी मारेगा। अबे साले, तभी भाई के छोड़ो, मामो तेरा बहन के कितनी औसम है। इसको पता चलेगा। भगवान कसम, क्या प्रोग्राम दिखा दिया तूने।
ओके गाइस, मिलते हैं तो फिर किसी अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।